क्यों हो रहा होगा बाहर? आवाज़ किस चीज़ की है? वाह दोस्तों, देखिए, चीज़ें खूबसूरत बेशक ना हो, लेकिन संगीत बहुत खूबसूरत होता है। ये कहीं पानी गिर रहा है और देखिए कैसे संगीत आ रहा है, जैसे कोई जानबूझ के ठक ठक की आवाज़ कर रहा है। बहुत ही खूबसूरत है प्रकृति का संगीत। रिमझिम बारिश और